तो भाई आज हमको दी गई ब्लैक कलर की विंटेज कार जिसकी हमको वाट लगानी है भाई। पहले इसको लेकर चलते भाई कंप्रेसर मशीन के नीचे। ओ भाई जैसे ये मशीन इसको कंप्रेस करती है भाई, ये क्या इसको तो कुछ नहीं हो रहा है। ओ भाई दूसरी बार में भी कुछ नहीं हुआ। अब आगे लेके चलते भाई, दो हथौड़ों के बीच में से निकालते भाई। क्या ये बच पाएगी? और बच जाएगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब, और नहीं बचेगी तो भी लाइक सब्सक्राइब कर देना। तो भाई ये जातो रही हथौड़ों के बीच में से, लेकिन एक हथौड़ा इतनी कस के पड़ता है ना भाई, इसकी तो वाट लग जाती, गेट भी टूट गया। ओ भाई फिर पंचर करके भाई इसको ले जाया जाता है भाई श्रेडर मशीन के नीचे। फिर जिसके बाद श्रेडर मशीन में ही इसको डाल दी जाती है और इसकी तो वाट लग जाती है भाई। ख़त्म है ये तो। लाइक सब्सक्राइब करो और